जब पानी को गोली की रफ्तार से गोली पर चलाया जाता है तो गोली के भी दो टुकड़े हो जाते हैं। ऐसे में क्या होगा अगर हमारा हाथ इस पानी के हथियार के नीचे आ जाए? दरअसल पानी से ये हथियार तब बनता है जब हाई प्रेशराइज पानी को एक बहुत ही छोटे से नोजल से गुजारा जाता है तो पानी इतना शार्प बन जाता है कि मजबूत से मजबूत चीज को भी मक्खन की तरह काट देता है, फिर चाहे नोकिया फोन ही क्यों ना हो। और जब इसके नीचे असली हड्डियों से बना नकली हाथ रखा गया तो इसने उसे भी ऑलमोस्ट काट दिया। यहाँ तक कि हड्डी के आर पार छेद हो गया जब ज्यादा देर हाथ को इसके नीचे रखा गया।